चिक्कू को ना नहाने की बहुत शौक है, बहुत ज़्यादा शौक है। इसको मैं हर दिन नहलाती हूँ शावर के नीचे लेकर, पर आज इसको मैंने नहीं नहलाया क्योंकि हम लोग ऑफिस आए थे और इसको भी साथ में लेकर आए थे। तो मैंने सोचा एसी चलेगा, ठंड लग जाएगी, तो मैंने नहीं नहलाया इसको। पर ये जनाब को नहलाना है, इसीलिए ये खुद ब खुद नहला रहा है। देखो, मैंने इसको जो ड्रिंकिंग वाटर दिया था उसी के पानी से ये खुद ब खुद अपने पूरे बॉडी में पानी छिड़क रहा है। अगर आपके बाद भी ऐसा करता है ना, प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना कि वो विंटर सीजन, समर सीजन, रेनी सीजन, हर सीजन में उसको नहलाना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाय।